दोस्तों ऐसा गेम आपने कभी नहीं देखा होगा। इस गेम में जो फर्श पर पीछे जितने रुपए को गिरा पाएगा उतने रुपए उसके हो जाएंगे। पहले ये लड़की छोटी सी रिंग से ये सारे रुपए को गिराने की कोशिश करती है, लेकिन लड़की ज्यादा नहीं गिरा पाती है और हार जाती है। दूसरी बारी आती है लड़की की और रिंग को अपने बोतल पर डालकर एक शानदार बोतल को दी जाती है। की बार से लड़की एक बहुत बड़े रिंग को लेकर आती है और काफी सारे रुपयों को गिराना चाहती है, पर कुछ खास रुपये को गिरा नहीं पाती है और हार जाती है। अब बारी आती है इस गरीब लड़के की, और इस गरीब लड़के को इन सारे रुपए को जितना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इसकी माँ हॉस्पिटल में आधी सांसें गिर रही होती है।